दोस्तों, ये गाड़ी वाला मालिक नौकर को एक तरबूज देता है, लेकिन नौकर उस तरबूज को थैले के अंदर से अपने साथी को पकड़ा देता है और फिर इसका साथी तरबूज लेकर वह से भाग जाता है। तब मालिक इससे बोलता है, ये एक जादुई तरबूज है, चलो मेरे साथ इसे संभाल के रखना है। तब ये नौकर डरते डरते इसके साथ बैठकर जाने लगता है और फिर घर जाकर मालिक इससे बोलता है, जल्दी तरबूज निकल, मुझे इससे जादू करवाना है। और फिर ये जैसे ही थैले को पलटता है तो उसके अंदर से तो पत्थर निकलते हैं। फिर ये मालिक पूछता है, लेकिन ये नौकर बोलता है, मुझे नहीं पता तरबूज कहाँ है। और इधर ये लोग तरबूज से जादू करवा के पैसे मांग करे होते हैं, लेकिन इसका जादू काम नहीं करता। तभी एक लड़का मालिक के पास आकर कुछ ऐसा बता देता है जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाओगे। पर वह देखने से पहले आप उन लड़कियों को तो बहुत लाइक करते हो जिन्हें आप जानते तक नहीं। देखते हैं आज अपनी माँ को चाहने वाले कितने लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करते हैं। और दोस्तों, बाद में ये लड़का बताता है कि उसने पहले ही तरबूज को नकली से बदल दिया था।